गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आफ्टर अ लॉन्ग टाइम मैं ये वीडियो बना रही हूँ बट आई रियली फेल लाइक शेयरिंग इट विथ यू बिकॉज विंटर्स आर हियर और मौसम अच्छा है, फ्लावरिंग हो रही है गार्डन में। तो मैंने सोचा क्यों ना आज बस मैं जो मेरी हिबिस्कस की ब्लूमिंग शुरू हुई है वो मैं आपको दिखाऊँ। और बहुत सारे हिबिस्कस के फ्लावर्स के फ्लावर्स हैं मेरे गार्डन में और बहुत यूनिक वैरायटीज़ भी है। अभी मैंने ये तोड़ दिया बट लुक एट दिस पिंक कलर विच यू विल यूजुअली नॉट सी, कितना खूबसूरत है। एंड देन यू हैव दिस वेरी वेरी प्रिटी isn't this beautiful? And how thankful I am to Mother Nature for all this gift which it has given me.